बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ होता है और हमें वहीं रुक जाना चाहिए, ये तो हम सबको पता है। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ये कब और क्यों शुरू हुआ और क्या थे ऐसे रीजंस जिनके कारण ऐसा बोला जाने लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बजेगी उनकी पुंगी, चोर उचक्का या हो ढोंगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बिल्लियों को अशुभ क्यों और कैसे समझा जाने लगा। असल में ये सब शुरू हुआ था 1560 में। उन दिनों बाप और बेटा रात के समय में पैदल ट्रेवल कर रहे थे। किसी जगह से गुजरते वक्त उनके सामने एक बड़ी काली बिल्ली आ गई, जिसको देख के वो डर गए और वो उनको रास्ता भी नहीं दे रही थी। तो उन्होंने उस पे पत्थर मारने शुरू कर दिए और वो बिल्ली एक घर में जा घुसी जहाँ सिर्फ एक बूढ़ी औरत रहती थी। अगले दिन वापस आते वक्त उन्होंने उस घर के सामने काफी लोगों को इकट्ठा हुए देखा, तो उन्हें पता चला कि वो बूढ़ी औरत अचानक से चल नहीं पा रही और उसकी सारी बॉडी पे लाल निशान बने हुए हैं। तो उन्होंने बिल्ली वाली बात उन सबको बताई, जिसके बाद से उन काली बिल्लियों को विचेस के साथ जोड़ा जाने लगा और बोला गया कि विचेस रात को काली बिल्लियां बनकर लोगों को परेशान करती हैं। इसके बाद एक और घटना सामने आई। जैसा कि आप लोग जान गए हैं, काली बिल्लियों को विचेस के साथ जोड़ा जाने लगा था और काली बिल्लियां जंगली होने की वजह से काफी खूंखार और डरावनी दिखती थी, तो लोग भी उनको देखते ही मार दिया करते थे ताकि वो उन्हें नुकसान ना पहुंचा सकें। लेकिन जिन जगहों पर बिल्लियों को मारा जाता था उन जगहों पे बहुत से लोग बिना वजह मरने लगे, जिसके कारण उनके मन में काली बिल्लियों के लिए और ज्यादा डर फैल गया और उन्होंने उनको मारना छोड़ दिया। बाद में रिसर्चर्स ने पता लगाया कि उन रहस्यमयी मौतों के पीछे कारण था रैट फ्ली। बिल्लियों को मारने की वजह से चूहे ज्यादा हो गए थे क्योंकि उनको खाने के लिए कोई नहीं था, जिस कारण रैट फ्ली ने भयानक रूप ले लिया था। अब मैं आपको बताता हूँ कि बिल्ली के रास्ता काटने पे रुकने का वहम कैसे शुरू हुआ। 1560 के टाइम में जब कोई भी मोटर व्हीकल जैसे कि कार, स्कूटर नहीं होते थे, क्योंकि उनकी इन्वेंशन हुई थी 1885 में, तो उस समय मोटर व्हीकल ना होने की वजह से लोग अपनी फसलें और सब्जियां घोड़ा गाड़ी में शहर ले जाया करते थे, जिसको गधे घोड़े खींचा करते थे। तो कई बार जंगलों से गुजरते वक्त उनके आगे जंगली काली बिल्लियां आ जाया करती थी, जो कि काफी खूंखार होती थी और उनको देखकर जानवर काफी ज्यादा डर जाया करते थे और इंसानों के मन में उनको लेकर डर तो था ही। तो वो अपनी घोड़ा गाड़ी से उतरकर अपने डरे हुए जानवरों के सिर और कंधे को सहलाया करते थे और खुद भी थोड़ा आराम कर लिया करते थे, क्योंकि उनको 2-3 दिन के लिए सफर करना होता था, इसलिए वो जल्दबाजी करनी ठीक नहीं समझते थे। तो इस वजह से लोगों ने ये समझ लिया कि अगर कभी आपके सामने काली बिल्ली आ जाए तो रुक जाना चाहिए या फिर रास्ता बदल देना चाहिए। बाद में काली बिल्ली की जगह हर बिल्ली के लिए ऐसा बोला जाने लगा और 1885 में जब कार्स आई तो भी लोगों के मन में यही वहम था, जबकि उनकी कार्स को कोई भी जानवर नहीं खींच रहा होता था जो कि डर जाता, और वो कार्स के अंदर होने की वजह से काफी सुरक्षित भी थे। लेकिन तब तक ये वहम बन के सामने आ चुका था और आज भी हमारे बीच इसे देखा जा सकता है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ जब कभी भी आपसे ये बात पूछी जाएगी तो आप उन्हें यही वैलिड रीजन बड़े आराम से बता पाएंगे और उनके सामने काफी अच्छा और नॉलेजेबल फील कर पाएंगे। ऐसे ही कुछ और नॉलेजेबल चीज़ों को देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही कुछ और वीडियोस लेकर आते रहेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए।